पान के पत्ते जो है बहुत ही ज़्यादा काम में आते हैं अगर छोटे बच्चों को ठंड ज़ुकाम वगैरह हो रखा है और रात में बंद नाक की दिक्कत तो बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो इसके लिए आपको पान का पत्ता लेना है, उसको हल्का सा गर्म करना है, फिर उसके ऊपर हल्का सा सरसों का तेल डालकर फिर पलट कर उस पत्ते को फिर से गर्म कर देना है। और ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही करना है। और अगर आपको ज़्यादा इसके अच्छे रिज़ल्ट चाहिए तो आप इसको विक्स लगाकर भी अप्लाई कर सकते हैं। इस जो है पान के पत्ते को आप 6 महीने से बड़े बच्चे के ऊपर ही ट्राई कीजिएगा। जैसे मेरी बेटी 8 महीने की है, तो बंद नाक की दिक्कत उसको भी थी, तो सोते समय मैंने उसकी जो है जो पेट के ऊपर, छाती के ऊपर लगा दिया। ज़्यादा गर्म नहीं लगाएंगे, हल्का सा जो गर्म होता है उसको अप्लाई कर